नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का गवर्नमेंट जॉब सीपी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यूपी पुलिस एसआई स्टेनो एएसआई क्लर्क, अगर आपने ये वाले फॉर्म भरे हैं और इसकी डीवी पीएसटी जो होनी है, तो इसको लेकर इसमें ओ लेवल के समकक्ष सर्टिफिकेट मांगे गए थे। अब देखिए, ओ लेवल के समकक्ष क्या है, ये मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में बहुत क्लियरली एक्सप्लेन किया है। 2-3 वीडियो में की है, लेकिन उसके बाद भी कुछ लोगों को डाउट है, समझ में नहीं आ रहा है। अनगिनत मेल गवर्नमेंट जॉब्स यूपी के जो ऑफिशियल ईमेल है उस पर आते रहते हैं। जिनके पास मेरा नंबर है या टेलीग्राम पे जो लोग मुझसे जुड़े हैं वो पूछा करते हैं कि क्या सर ये चलेगा वो चलेगा। और मैं देख रहा हूँ कि कई यूट्यूबर्स द्वारा भी इन चीज़ों को बहुत बढ़ा चढ़ाकर ऐसा बताया जा रहा है कि जैसे फर्जी सर्टिफिकेट लगा दिया कोई तो उसको जेल ही हो जाएगी, फांसी की सजा ही दिलवा देंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। इतना भी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि फर्जी सर्टिफिकेट कोई पकड़ लिया गया तो उसको जेल हो जाएगी, फांसी हो जाएगी, कभी सरकारी नौकरी नहीं कर पाएगा। अच्छा, कई लोग ये एक जो लेटर जारी हुआ, एक तो पहले तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, तभी आपके डाउट क्लियर हो पाएंगे, चाहे आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट हो, ठीक है। अब इसमें देखिए, एक तो ये जो लेटर जो पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड का है, इसमें ओ लेवल स्तर की समकक्षता के निर्धारण विषयक शासनादेश संख्या इतने दिनांक 9 जून 20 के आलोक में, 9 जून 20 का शासनादेश आपको पता है जो पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड का, जिसमें पूरा डिटेल में लिखा है क्या मान्य होगा क्या मान्य नहीं होगा। वो पूरा मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ये वीडियो यहीं पॉज करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक ढूंढिए, मैं वीडियो का लिंक डाल दूंगा, उस वीडियो को देखिए पहले, ठीक है। उसके बाद इस वीडियो पे आइएगा, ठीक है। तो उसमें मैंने ये बताया था। अब इसमें लिखा है कि आलोक में निजी संस्थाओं अथवा डोएक नीलिट सोसाइटी से कंप्यूटर में प्रदत्त एवं संबंधित कार्मिकों के सेवा अभिलेखों के साथ संलग्न प्रमाण पत्रों की ओ लेवल से समकक्षता का भर्ती बोर्ड द्वारा परिशीलन किया गया। परिशीलन मतलब जांच की गई, विचार विमर्श किया गया। उक्त परिशीलनोपरांत संबंधित कार्मिकों के संबंध में वस्तु स्थिति का विवरण निम्नवत संलग्न है। अब देखिए कुछ पॉइंट, लेकिन ऐसे कार्मिकों की सूची जिनके ओ लेवल अथवा उसके समकक्षता के प्रमाण पत्र प्रथम दृष्टया सही प्रतीत होते हैं, पहली नज़र में सही पाए जाते हैं ओ लेवल और उसके समकक्ष प्रमाण पत्र, लेकिन तब भी परंतु इसकी पुष्टि संबंधित संस्था से करा लीजिए। सही प्रतीत होते हैं प्रथम दृष्टया, तब भी उसकी पुष्टि जो है संबंधित संस्था से करानी होगी, ठीक है। दूसरा, ऐसे कार्मिकों की सूची जिनके ओ लेवल अथवा उसके समकक्षता के प्रमाण पत्र से संबंधित संस्था केंद्र राज्य सरकार द्वारा स्थापित मान्यता प्राप्त होने का अंकन न होने के कारण संस्था की मान्यता अथवा उसके जारी प्रमाण पत्रों की पुष्टि कराया जाना अपेक्षित है। अब ऐसे सर्टिफिकेट जिसमें ये मेंशन नहीं है, ये उल्लेख ना हो कि वो किस केंद्र राज्य सरकार द्वारा सत्यापित है या मान्यता प्राप्त है, अगर वो उल्लेख नहीं किया गया तो उनकी प्रमाण पत्रों की पुष्टि जो है संबंधित संस्था से, और जो भी उसकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी होगी। कंट्रोलिंग अथॉरिटी देखिए, कुछ कंट्रोलिंग अथॉरिटी होती है। कौन सी कंट्रोलिंग अथॉरिटी होती है? जो डिग्रीज़ होती हैं उनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी आपकी होती है यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है, यूजीसी हो गया। टेक्निकल डिग्रीज जो होती हैं, टेक्निकल, उनका कौन देखता है? एआईसीटीई, ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन, ये हो गई संस्था। अगर आप उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे प्राविधिक शिक्षा, टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट और उच्च शिक्षा, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट, ये मान्यता देते हैं। जितनी भी प्रदेश की यूनिवर्सिटी होती हैं वो किस में आती हैं? हायर एजुकेशन में। और जो टेक्निकल, जो पीजीडीसीए वगैरह कराते हैं वो किस में आते हैं? टेक्निकल एजुकेशन में, ठीक है। एक भी सेकंड का वीडियो स्किप मत करिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। ये बहुत डिटेल चीज़ें बता रहा हूँ जो शायद ही आपको यूट्यूब पे किसी भी और यूट्यूबर ने बताया होगा, ठीक है। तो डिग्री जो होती है वो हायर एजुकेशन में आ गई। पीजीडीसीए, डीसीए, जितनी भी चीज़ें, एडीसीए, फलाना ढिमकाना, वो सब टेक्निकल एजुकेशन में। डिग्रीज जो होगी बीसीए, एमसीए, बीटेक, यूजीसी में। एआईसीटी टेक्निकल चीज़ें, एआईसीटी जो पीजीडीसीए वगैरह जो ऑल ओवर इंडिया वैलिड होते हैं वो कौन कराता है? एआईसीटी, ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन। तो ये संस्था हो गई।
अगर ऐसे प्रमाण पत्र मिलते हैं भर्ती बोर्ड को जिसमें इन संस्थाओं का जिक्र नहीं है कि ये किस संस्था से मान्यता प्राप्त है, तो उसकी उसकी पुष्टि जो है एक तो जिसने जारी किया होगा सर्टिफिकेट उससे की जाएगी। तो अगर आपने वैसे बनवाया है कूट रचित धोखा देने की वजह से, तो वो संस्था तो लिख के दे देगी कि भैया हाँ हाँ ये सर्टिफिकेट तो हमारा इस फला फला बंदे का हम सर्टिफिकेट हमारे यहाँ संस्था से जारी हुआ। लेकिन ना, संस्था से तो वो कराएगा ही कराएगा, पुलिस वाले पूछेंगे ही पूछेंगे। वो यूजीसी से भी पूछेंगे, एआईसीटीई से भी पूछेंगे, जिससे संबंधित होगा उससे पूछ लेंगे। टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट यूपी से पूछ लेंगे, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट यूपी से पूछ लेंगे, तभी नौकरी देंगे। ठीक है। और अगर किसी एक ने भी लिख दिया कि नहीं नहीं ये सर्टिफिकेट फर्जी है, तो कार्रवाई होगी। अच्छा, कई लोग क्या कार्रवाई बोलते हैं, जैसे धारा 463, ये धोखाधड़ी करने का एक भारतीय दंड संहिता में प्रावधान है, जिसमें अपराध को परिभाषित ये किया गया है कि यदि आप कोई कूट रचित कोई ऐसे दस्तावेज प्रस्तुत करते हैं जो आपने जालसाजी से बनवाए हो। जालसाजी का अर्थ ये है, यहाँ पे देख लीजिए लिखा है कि किसी व्यक्ति के द्वारा झूठे दस्तावेज बनाना या तैयार करना। वह व्यक्ति उन दस्तावेजों का प्रयोग अपने वास्तविक रूप में करता है या किसी अन्य व्यक्ति को धोखा देने के उद्देश्य कोई व्यक्ति झूठे दस्तावेज बनाता है, वह जालसाजी कहलाती है। यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट, आपने दस्तावेज फर्जी बनवाया। मान लिया ये एक संस्था है ए, ये क्या कर रही है, ये इन्होंने बच्चों का 1 2 3 है ना, ये इन बच्चों का फर्जी सर्टिफिकेट बनवा रही है। मान लिया फर्जी, मान लिया हमने डीसीए, जो ए संस्था है वो इन्होंने 1 2 3 का फर्जी सर्टिफिकेट बनाया डीसीए। ये जो भारतीय दंड संहिता 463 है, ये किस पे लगेगा, इन पे नहीं लगेगा, इस पे लगेगा, ए पे, जो फर्जी दस्तावेज बना रहा है। ठीक है, इन पे जो कार्रवाई होगी वो ये होगी कि इन्होंने फर्जी बनाकर नौकरी पाने का प्रयास किया है, तो आपको अगले 5 वर्षों तक किसी भी सरकारी नौकरी के चयन में उत्तर प्रदेश में बैठने से डिबार कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा। ठीक है, फांसी नहीं होने जा रही। ठीक है। हाँ, अब आप कहोगे कि यार अगर फांसी नहीं हो रही है तो हम फर्जी बनवा लें। ऐसा है, ये यूपी एएसआई की जो नौकरी है, यूपी पुलिस एएसआई की, ये पुलिस की नौकरी है। उत्तर प्रदेश में कोई भी एसडीएम से लेकर नीचे ग्रुप डी तक की भर्ती अगर चयनित होता है सरकारी, तो उसकी जांच कौन करता है, यूपी पुलिस वेरिफिकेशन करता है इसका। ठीक है। और ये आप किस में नौकरी करने जा रहे हो, यूपी एएसआई में। तो आप ये तो भूल ही जाओ कि वो ज़रा सा भी गुंजाइश रखेंगे अगर आपने फर्जी सर्टिफिकेट बनाया हो तो वो पकड़ ना लें। ठीक है, बिल्कुल पकड़ लेंगे, 100% पकड़ लेंगे अगर आपने फर्जी बनवाया है तो। ठीक है, क्योंकि जो एक संबंधित जो सर्कल होते हैं ना पुलिस के, जो थाने होते हैं, वो अपने एरिया में, जैसा इनका एरिया जो है ना, ये थाना है, इनके आसपास का जितना एरिया होता है ना, इनके पास सारी जानकारी होती है कि इस गली में ये इंस्टीट्यूट है, इस गली में ये इंस्टीट्यूट है, इस गली में ये कोचिंग वाला है, और ये फर्जी डीसीए बना रहा है, ये फर्जी पीजीडीसीए बना रहा है, ये फर्जी एडीसीए बना रहा है। इस थाने को सब कुछ पता होता है। ठीक है, तो ये तो अपने दिमाग से निकाल ही दीजिएगा कि पुलिस वाले पता नहीं कर पाएंगे। ठीक है, पता तो वो सब कर लेंगे। ठीक, दूसरी चीज़ मैंने ये भी आप लोगों को बताया था कि इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी। ठीक है, ये सब मैंने आपको ये कट ऑफ बताया था। ये वीडियो डिटेल्ड वीडियो बनी हुई है, आपको मैं नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ से देख लीजिएगा। अब लोग क्या कर रहे हैं, पद हैं 1329, ज़्यादा पद हैं, अभ्यर्थी कम हैं, तो लोग फर्जी बनवा रहे हैं। यार देखो ऐसा है, और आप लोग जो मुझे मेल कर रहे हो कि सर ये बता दीजिए ये वैलिड होगा या नहीं वैलिड होगा। देखो, आपसे ज़्यादा अच्छा किसी को नहीं पता है कि आपका सर्टिफिकेट वैलिड है या नहीं है। क्या आपका सर्टिफिकेट ओ लेवल के समकक्ष है?
क्या आपका सर्टिफिकेट ओ लेवल के समकक्ष है? ये आप अपने आप से पूछिए, मुझसे या भर्ती बोर्ड से या किसी अन्य यूट्यूबर से या कोई अन्य गुरु से, उनसे ना पूछिए। या आप अपने आप से पूछिए कि आपने जो सर्टिफिकेट बनाया, डीसीए या एडीसीए या पीजीडीसीए जो भी, वो आपने सही से बनवाया है या गलत तरह से बनवाया। अब देखिए, इसमें भी ना दो बातें होती हैं। कुछ लोगों का सर्टिफिकेट कोचिंग वाले उनको धोखा दे के बनवा देते हैं कि लाओ लाओ पैसे दो, बनवा दें, ठीक है। वो उसमें क्या है, अब बहुत जो छोटे कस्बों के अभ्यर्थी हैं, होते हैं, बेरोज़गार हैं, उनको नहीं पता चीज़ें। उन्होंने कहा ठीक है भैया, अच्छा इतने पैसा दे तो पीजीडी से बन जाइए, ले लो इतना पैसा ले लो, हमारा पीजीडी से बनवा दो यार, कहीं से बनवा दो, हमारा डी से यार करवा दो यार, नौकरी एक लगनी है यार, वो हमारी लग जाएगी। ऐसा है कि आपने धोखे से बनवा तो लिया, ठीक है, पीजीडीसीए मान लिया बनवा लिया, डीसीए बनवा लिया, एडीसीए बनवा लिया, ठीक है। उन्होंने क्या किया, जो संस्था ने, उन्होंने क्या किया, 2020 का आपको बना के दे दिया, 2020 का। अब पुलिस वाले जब आप भर्ती जो बोर्ड जाएंगे, वहाँ देखेंगे कि 2020 में तो कोरोना के टाइम पे सारे इंस्टीट्यूट, सारे कोचिंग, सारे स्कूल, सारे कॉलेज बंद थे, तो ये 2020 में पीजीडीसीए कैसे कर लिए 1 साल का, है ना। पीजीडीसीए में 2 सेमेस्टर होते हैं, तो वो कहेंगे कि ये पीजीडीसीए कैसे कर लिए 2020 में, ठीक है। आप वहाँ पे फंस गए, ठीक है। और तगड़ी जांच, ठीक है। हाँ, अगर आपका 2017 का है, 18 का है, 19 का है, तो पुलिस उतनी जांच फिर कहेगी चलो ठीक है, इन लोगों का तो ठीक है मान लेते, लेकिन तब कब, जब आपका संस्था को वो भेजेंगे, जब वो संस्था बता देगी हाँ हाँ ये भैया यहीं से जारी हुआ है, ठीक है, तब। और दूसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, देखिए भैया, देखो जो डिग्रियां हैं, कौन सी, बीसीए, ये ग्रेजुएट डिग्री 3 साल का है, ठीक है। बीटेक, अब बीटेक में लोग पूछ रहे हैं कौन कौन सा, देखो ऐसा है, प्रथम दृष्टया सीएस और आईटी, ठीक है। बाकी 2 सेमेस्टर, 1 साल अगर आपने कंप्यूटर पढ़ा है तो ही मान्य होगा, बार बार यार कमेंट में एक ही चीज़ मत पूछा करो, ठीक है। ये होता है 4 साल का। और कौन सा, बीएससी सीएस आईटी 3 साल का। अब बीसीए के साथ आप इनकी वो भी जोड़ लो, एमसीए, बीटेक में एमटेक जोड़ लो, बीएससी में एमएससी जोड़ लो। ये जो डिग्रियां हैं, ये फर्जी नहीं बनती, तो ये डिग्री वाले इत्मीनान से पूरा दमखम लगा के टाइपिंग में जुटे रहे हैं, इनका कोई बाल बाका नहीं कर सकता। सही यूनिवर्सिटी से किए हो यार बस। अब ऐसा नहीं कि कोई पता नहीं कौन सी 7 समंदर पार वाली यूनिवर्सिटी से कर ली हो, तब तो फिर दिक्कत है, ठीक है। इनको दिक्कत नहीं है, दिक्कत किनको है, दिक्कत है इनको, ये इनको, ठीक है। क्योंकि सबसे ज़्यादा जो जालसाजी है वो इसी में है, इनको दिक्कत है, इनके सर्टिफिकेट जो हैं। अब ये जो लोग हैं, जो लोग मेल आ रहा है ना, वो यही 3 लोग हैं, डीसीए एडीसीए पीजीडीसीए वाले। खुद से अपने आप से पूछ लो कि तुमने सर्टिफिकेट अपना सही से बनवाया है या पैसे दे के बनवाया है या कैसे बनवाया। देखो सबको पता है यार कि कहाँ कौन कौन सी यूनिवर्सिटी कौन कौन सा सर्टिफिकेट बनाती है, सबको पता है, ठीक है। अपने आप से आप पूछ लो कि आपने तरीके से, प्रॉपर चैनल से अपना सर्टिफिकेट बनवाया है या नहीं। वरना अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर आपके पास ही है, दूसरे के पास नहीं है, और अगर आपने सही से बनवाया, पेपर दिया, पेपर देने गए, बनवाया, ठीक है, फलाने इंस्टीट्यूट वाले ने या फलाने कोचिंग वाले ने या फलानी यूनिवर्सिटी ने आपको सर्टिफिकेट जो दिया, पेपर वेपर देने के बाद 1 साल आपने पेपर दिया, 6 महीने में पेपर दिया, उसके बावजूद आपको फर्जी सर्टिफिकेट दे दिया, तो गलती आपकी नहीं मानी जाएगी। आपके ऊपर थोड़ी सी कार्रवाई होगी कि आपको 2 साल 3 साल के लिए सरकारी नौकरी की परीक्षा में बैठने से डिबार कर दिया जाएगा।
जो भी एफआईआर, जो भी कार्रवाई होगी वो उस संस्था के खिलाफ होगी। यार देखो ऐसा है, सब कुछ अभ्यर्थियों के ही मत्थे नहीं मर दिया जाता, नहीं नहीं तुम्हारी ही सब गलती ना। ये संस्था कौन है जो बना रहा है? मेन घाघ तो वही है, मेन कल्प्रिट तो वही है, मुख्य अभियुक्त तो वही है जो फर्जी सर्टिफिकेट बना रहा है। बना रहा है तो बन रहा है, बनाना बंद हो जाएगा तो कोई बनवा भी नहीं पाएगा फर्जी। तो मैं पुलिस से भी अनुरोध करूंगा कि आप उन इंस्टीट्यूट पे ज़्यादा कार्रवाई करिएगा, ना कि बच्चों पर। ठीक है, जब बनना ही बंद हो जाएगा तो कौन बनवाएगा? ये तो लोग ही कहते हैं ना, लाओ दे दो बनवा दें, लाओ दे दो बनवा दें, इतना दे दो बनवा दें, इतना दे दो पीजीडी से बनवा दें, इतना दे दो ये बनवा दें, बैकडेट में बनवा दें, फलाना बनवा दें, ढिमकाना बनवा दें। तो सारी बातें मैंने आपको क्लियर कर दी है। ठीक है, इससे संबंधित वीडियो आपको जो पुराने जो मैंने बताया वो सब मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से उन वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बाद मैं टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो लाना चाह रहा हूँ, क्योंकि अब डीवीपीएसटी बहुत जल्द होने जा रहा है, बहुत जल्द। चूँकि कोरोना थोड़ा बढ़ गया है लखनऊ में और यूपी में भी, इस वजह से ये थोड़ा सा डिले हो सकता है, ये शिफ्ट वाइज कराने पर भर्ती बोर्ड विचार कर रहा है, लेकिन बहुत जल्द होगा। ठीक है, वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस फैमिली से ना जुड़े हो तो गवर्नमेंट जॉब्स यूपी फैमिली से जुड़ जाइए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, दबा दीजिए, फैमिली से जुड़ जाइए। और वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी पुलिस भर्ती से संबंधित लोग हैं, एसआई वाले, उन तक ये वीडियो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। इससे आपका कंपटीशन ही कम होगा, इसलिए शेयर कर दीजिएगा सबको। जितनों ने भी एएसआई दिया है 66,000 लोग अगर कहीं ना कहीं संपर्क में होंगे, कोई ना कोई ग्रुप बना होगा, उसमें ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। आपका कंपटीशन ही कम होगा, बढ़ेगा नहीं, कम हो जाएगा। वीडियो शेयर कर दीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।